चला सकते हैं खर्राटे में। तो इलेक्ट्रो होम्योपैथी में जो खर्राटा है उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं खर्राटे को। तो सबसे पहले खर्राटा हमें जानना पड़ेगा कि भाई स्नोरिंग है क्या। तो जो सोने के वक्त आवाज आती है उसी को हम क्या बोलते हैं कि यही खर्राटा है, कि सोने के समय आवाज आना, सोने के समय हमारे नाकों से आवाज आना लोगों को आती है, बहुत सारे लोगों को। तो जो 3 स्टेप है इलेक्ट्रो होम्योपैथी में, जो भी हमारे यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं वो जरूर इस स्टेप को सीखें। अगर इलेक्ट्रो होम्योपैथी नहीं कर पा रहे हैं, इलेक्ट्रो होम्योपैथी उनसे नहीं हो रही है और रेमेडी सेलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, या कहीं से भी ट्रेनिंग ले करके और अभी तक चिकित्सा अभ्यास नहीं कर पा रहे हैं, तो जरूर हमारे YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा बने, जिससे कि आप इलेक्ट्रो होम्योपैथी आसानी से कर सकें। तो और जितने भी इस तरह के रोग हैं इसको ठीक कर सकें। तो स्नोरिंग क्या होता है कि खर्राटे लेना। अब खर्राटे लेने का इलेक्ट्रो होम्योपैथी में हम कैसे चिकित्सा करेंगे। तो फर्स्ट सिम्टोमेटिक, ऑर्गेनिक और प्रिंसिपल रेमेडी। ठीक 3 की बात करते हैं हम कि 3 जो है हमारा मुख्य रूप से 3 चीजों पे हम लोग काम करते हैं, सिम्टोमेटिक, ऑर्गेनिक और प्रिंसिपल। और जब तक कारण दूर नहीं करते हैं तब तक सिम्टोमेटिक और ऑर्गेनिक दवाई कुछ दिन चला देंगे तो रोगी कुछ दिन के लिए आराम हो जाता है, फिर ठीक नहीं होता है। इसलिए हमेशा प्रयास करिए कि रोग का कारण जानने का प्रयास हमेशा करते रहिए। यानी कि रोग का कारण अगर पता नहीं है तो हम इतना आसानी से चीजों को नहीं कर सकते हैं। तो एक लाउड साउंड आता है, ठीक है, यानी कि लाउड खर्राटा जो है क्या है, एक लाउड साउंड है, यानी कि कर्कश आवाज है। आ रहा है समझ में? जो नींद लेने के दौरान होता है, कर्कश आवाज है जो नींद लेने के दौरान होता है। और गले के ऊतकों में जैसे रुकावट होगा, मान लो कि नाक में रुकावट अगर होता है, मान लो होता क्यों है कि अगर मान लो कि नाक में रुकावट है, नींद के दौरान सांस लेने में, मान लो नाक से सांस लेता है आदमी और कहीं रुकावट अगर आ रही है तो क्या होगा कि गले के टिश्यू में कंपन पैदा होगा। आ रहा है समझ में? वही जो ऊतकों में कंपन उत्पन्न होती है वही क्या है, स्नोरिंग है। वही जो आवाज आती है वही स्नोरिंग है, ठीक है। तो अब इसमें सिम्टम्स में आते हैं। तो सिम्टम्स क्या क्या होता है, नींद के दौरान बार बार तेज कर्कश खर्राटे की आवाज आना, नींद के दौरान कर्कश खर्राटे की आवाज आना, कभी कभी घुटन महसूस होना, नींद से जागने पर मान लो अच्छा महसूस न होना, यानी कि कर्कश, सोने पर कर्कश आवाज आना, कर्कश आवाज जिसको हम नाक बजना कहते हैं, नाक बजना जिसको हम कहते हैं, ठीक है। अब इसमें जो है मुख्य रूप से इलेक्ट्रो होम्योपैथी में जो हम चिकित्सा करते हैं तो अंगों की चिकित्सा करते हैं, यानी कि जो प्रमुख रूप से हैं वो अंग है, ठीक। तो अंग कौन कौन से हो सकते हैं, ठीक। तो इसके कारण पे पहले आते हैं कि कारण इसका क्या है। तो कारण मुख्य रूप से है कि वायु मार्ग का संकुचित हो जाना, वायु जो मार्ग है वो संकुचित हो जाए, यानी कि जिस मार्ग से जा रहा है, अब जो अक्सर गले की मांसपेशियों की कमजोरी क्यों होता है कि गले की मांसपेशियों की कमजोरी, टांसिल बढ़ जाए,
नाक की हड्डी जो है टेढ़ी हो जाए, थोड़ा नाक की हड्डी में हड्डी टेढ़ापन आ जाए, और इसमें जो है कुछ ऐसी रेमेडी वगैरह हैं, कुछ ऐसी दवाइयां हैं जो मांसपेशियों को, गले की मांसपेशियों को शिथिल कर देती है। ठीक है, यानी कि इसका मुख्य जो कारण है वो वायु मार्ग का जो है जो एयरवेज है उसका संकुचन हो जाना, अक्सर इसमें गले की मांसपेशियां। तो इसमें क्या क्या इन्वॉल्व है, थ्रोट है और क्या है, नोज है। ठीक, अब थ्रोट में गले की मसल्स है, मांसपेशियां हैं। ठीक है, गले की मांसपेशियां हैं, और क्या बढ़ रहा है कि नाक में जो जो हड्डी बढ़ रही है या मांस बढ़ जाता है किसी किसी का, मान लो लुपस हो जाता है, तो नोज नाक की हड्डी है, ये जो है चीजें हैं। तो ये कारण, तो ये मान लीजिए कि थ्रोट हो गया, गला, नोज, नाक कारण है, और क्या हो सकता है कि स्लीप एपनिया, मोटापा जो है इसका एक कारण है, जिससे स्लीप एपनिया हो जाता है। मोटापा, ओबेसिटी कारण है, ओबेसिटी, मोटापा। ठीक, और पुरुषों में महिलाओं की अपेक्षा ज्यादा होती है, ये पुरुषों में ज्यादातर होता है, महिलाओं की और कभी कभी कारण क्या है कि और भी कारण है, पीठ के बल सोना, शराब का सेवन करना, शराब के सेवन से मांसपेशी शिथिल हो जाती है। ठीक है, तो देखते होंगे शराबियों को बड़ी तेज खर्राटा आता है, नाक, और मांसपेशी शिथिल हो जाती है, कई बार उम्र बढ़ने से भी। ठीक है, एयरवेज की, जो थ्रोट की है, और तो इस तरीके से तमाम सारे कारण हैं जो इसमें निर्भर होते हैं, तमाम सारे कारण हैं। तो ये अंग हो गया, ये आपका कारण मैंने स्पष्ट कर दिया। अब जो है इसकी चिकित्सा हम कैसे करेंगे इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में। अब इसकी चिकित्सा जो है स्नोरिंग की, पहले भी मैंने दवाई लिखाई है, लेकिन आपको कारण के अनुसार, देखिए गले का जो प्रॉब्लम हो रही है, और क्या प्रॉब्लम हो रहा है, आपने देखा कि नोज की प्रॉब्लम हो रही है, गले की प्रॉब्लम हो रही है, तो अब इसमें हमारी दवाई क्या हो सकती है। ठीक, इस पे ध्यान देना है। तो ऑर्गेनिक रेमेडी मुख्य रूप से जो अंग इन्वॉल्व है बीमारी में। ठीक, तो अब मुख्य रूप से इसमें जो है आपका स्वर यंत्र है, तो P4 हो गया ना, P4 हो गया, और क्या है यहां पे F1 हो जाएगा, तंत्रिका तंत्र F1। ठीक है, और क्या हो जाएगा, C1 या C5। ठीक है, अगर टांसिल के वजह से है तो C13, समझ गए, C5 जो मांसपेशियां हैं उसमें शिथिलता आ जाए, और A3। ठीक है, ये 2-3 दवाइयां आपस में मिला सकते हैं, सब न मिलाएं तो बेहतर है, 3 दवाइयां आपस में मिला सकते हैं, 3 एक अलग शीशी में, 3 अलग शीशी में मिला करके, और A3 F1। ठीक, और S5 या S1। ठीक, आप उसके कोई बार बुढ़ापा होने से मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं, तो मान लीजिए बुढ़ापा में क्या होगा, नर्वस सिस्टम कमजोर होता है, तो S1 दे सकते हैं। ठीक है, S1 दे सकते हैं। अगर मान लीजिए सैंग्वाइन है तो S2 दे सकते हैं। ठीक,
तो इस तरीके से P4F1 C13 जब गले की टांसिल बड़ी हो, C5 जब लगे कि मांसपेशियों में प्रॉब्लम है, ठीक, C1 है और नाक की हड्डी अगर कोई दिक्कत उक्कत है, अरे समझ में, तो C4 दे सकते हैं, नाक की हड्डी में लूपस वगैरह है, C1 वगैरह दे सकते हैं, लूपस वगैरह, भेनवन जोड़ सकते हैं नाक में लूपस वगैरह अगर हो रहा है तो। समझ गए बात को? इसका जो डिल्यूशन होगा वो मुख्य रूप से D4 में चलाएंगे डिल्यूशन, और इलेक्ट्रिसिटी में WE और कारण के आधार पर G और Y मैंने पढ़ाया हुआ है कि कब G कब Y, और हमेशा आपको मटेरिया मेडिका में पढ़ाया जाता है कब G कब WE कब Y आप दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप अगर मोटापा हो तो उसका मोटापा कम करिए, और उस हिसाब से चिकित्सा इलेक्ट्रो होम्योपैथी में हमें स्नोरिंग की करनी है, ठीक। तो ये आपने देखा कि किस तरीके से हमने सिलेक्शन ऑफ रेमेडी इसमें आपको कन्फर्म कर दिया, जिससे कि आप भी दवाई आसानी से लिख सकते हैं। और यही आपको नहीं आता है तो आप दवा नहीं लिख, तो खोजते हैं कौन कौन किताब में कौन दवाई लिखा हुआ है। तो ये सीखने का प्रयास करिए, हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा बनिए। जो रात में हमारी ट्रेनिंग चल रही है उसमें मटेरिया मेडिका, एनाटॉमी फिजियोलॉजी, प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन, फार्मेसी, फिलोसॉफी, सब सब्जेक्ट, प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन, इतने सारे सब्जेक्ट जो है हम अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में चलाते हैं। अगर आप लोग इलेक्ट्रोपैथी सीखना चाहते हैं, जितने भी हमारे यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं, अगर इलेक्ट्रोपैथी सीखना चाहते हैं तो हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा बने और इलेक्ट्रो होम्योपैथी जरूर सीखें। तो ये रही चिकित्सा स्नोरिंग की, ठीक है, कि कैसे हम स्नोरिंग को ठीक कर सकते हैं।